सही है जी। मैं चाहना यदा वेरीफाई किया जाए, मैं सैटिस्फाई कराया जाए। मेरी सरकार अगे भी प्रशासन अगे भी यही अपील है कि पूरी तरह चैकिंग की जाए। लगता है गैर कानूनी ढंग इलेक्शन लड़े गए हैं वालों या धोखा दे? देखो इलेक्शन कमीशन, देखो ये तो कागजी दस सकते हैं, है ना। मैं तो कंप्लेंट है ना, मैं तो चाहना भी मैं सैटिस्फाई कराया जाए। ठीक है जी, बाकी मेरे को प्रूफ भी है, आप उस दसागे जिसमें सू प्रशासन बुलाया गया ना जी, आप उस गल का प्रूफ भी देंगे। बिल्कुल आधार से की है जी, बिल्कुल आधार से की है। हाँ जी हाँ जी, साढ़े को सबूत नहीं दे जी। ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਏਗਾ ਲੋੜ ਪਏਗੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਉਜਾਗਰ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ? ਬਿਲਕੁਲ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਗੱਲ ਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗਾ ਜੀ ਆਰਟੀਆਈ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਕੋਲ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਪਾਊਂਗਾ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਓਕੇ, ਧੰਨਵਾਦ। ਮਾਮਲਾ ਇਦਾਂ ਜੀ, ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਆਈ ਆ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਟਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਲਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿ ਨੈਟ ਦੀ ਵੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਜਿਹੜੀ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 1 ਦੀ MC ਹੈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੌਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਉਹਦਾ ਇਹ ਲਿਖ ਕੇ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹ ਡੀ ਨੋਟੀਫਾਈਡ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 1 ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ। ਉੱਥੇ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਲੈਟਰ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਤਾਂ ਉਹ ਨੋਟੀਫਾਈਡ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਇਹਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰੇ ਅਤੇ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਵਿਕਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਵਾਬ ਮੰਗਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵੋਟਰ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਹੁਦਾ ਵੀ ਸੀਗਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦਾ, ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਜੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਉਹ ਗਲਤ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਰ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕਰ ਦਿਓਗੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਕਰਤਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਸ਼ਿਕਾਇਤਕਰਤਾ ਮਨੂ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮੇਟੀ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰੇ, ਜੋ ਸੱਚਾਈ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ। ਜੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆਉਂਦੀ? ਬਿਲਕੁਲ, ਜੇ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਗਲਤ ਕਹਾਂਗੇ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਪੋਸਟ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨੋਟਿਸ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਭ ਕੋ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈਗੇ ਆ। ਫਿਰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੀ ਕਲੀਅਰ। ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਲਵੈ ਵਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲਗਾਉਣ ਦਿਓ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੂਫ ਮੇਰੇ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਨੋਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਉੱਠਣ ਲੱਗੇ ਆ। ਮੈਡਮ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪੋਸਟ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹ 'ਚ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ। ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਮੈਡਮ, ਸਾਰੇ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਦ ਉਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣੇ ਬਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੌਜੂਦਾ MCO ਇਲੈਕਟਡ ਪਰਸਨ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਦੇਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। सेंट मेरी बटोली स्कूल को रिप्रेजेंट करते हुए सभी पेरेंट्स को बधाई देता हूँ कि हमारा ये वार्षिक साल, एकेडमिक ईयर हमारा 2021-22 खत्म होने जा रहा है। रिजल्ट्स जल्दी अनाउंस हो जाएंगे और पेरेंट्स को आग्रह करूंगा और अपील करूंगा, जो लॉसेस हमारे कोविड के टाइम में हो गए बच्चों के, जो उनका एकेडमिक लॉस हो गया, अब उसको रिकवर करने का टाइम है। ये स्कूल ICSE सिलेबस के ऊपर चलता है, ICSE करिकुलम है, जो कि वर्ल्ड में सबसे उम्दा माना जाता है, वन ऑफ द बेस्ट सिलेबस ऑफ द वर्ल्ड। इसके साथ साथ ये स्कूल डे बोर्डिंग भी है, जिसमें बच्चों का काम हम स्कूल में ही ख़त्म करवा के बच्चे को घर में भेजते हैं। बच्चे के ऊपर वर्कलोड नहीं होता, बच्चे के पास स्ट्रेस नहीं होता। हमारी बुक्स अनमैच्ड हैं, हमारा क्यूरिकुलम अनमैच्ड है, हमारे मेंटर्स जो टीचर्स हैं वो एकदम इक्विप्ड होते हैं, उनकी ट्रेनिंग सेशंस, उनके कंसेप्ट्स एकदम क्लियर होते हैं। कैंपस एक क्लास कैंपस है हमारा, सबसे बढ़िया फैसिलिटीज़ हम कैंपस के अंदर स्टूडेंट्स को देते हैं। हमारे बच्चे स्कूल कैंपस के अंदर सेफ एंड सिक्योर होते हैं, बिल्कुल
24 आवर उनकी गाइडेंस होती है और उनके गार्ड्स जो बाहर बैठे हैं वो उनको केयर टेक करते हैं ताकि कोई बाहर से पर्सन इन बिटवीन अंदर ना जा सके। बच्चों के इन एंड आउट के ऊपर प्रॉपर ध्यान रखा जाता है। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हमारा प्राइम मोटिव है क्योंकि पेरेंट्स अपने बच्चों को बड़ी दूर दूर से हमारे पास भेजते हैं पढ़ाने के लिए, तो उनको नहीं पता बच्चा कैंपस में आ गया वो क्या कर रहा है, वो ड्यूटी हमारी बन जाती है। कोविड के टाइम में जो लॉसेस हो गए अब उसको रिकवरी करने का टाइम है। जहाँ जहाँ जो भी बच्चे हैं जो कोविड के टाइम में अलग अलग कारणों के कारण स्कूल छोड़ गए या दूसरे स्कूल से छोड़ के गए, हम उनको स्कूल में एडमिशन देने के लिए बैठे हैं। स्कूल में बड़े जोरों पर एडमिशन्स हो रही हैं, लोग आकर अपने टेस्ट करवा रहे हैं। जो बच्चा जिस कैपेसिटी का, जिस कैपेबिलिटी का, जिस क्लास में फिट होता है, हम मैक्सिमम पॉसिबल करते हैं कोशिश अपनी तरफ से कि बच्चे को सेम क्लास में या नेक्स्ट क्लास में ही एडमिशन दे दी जाए। बाकी आप एक बार कैंपस में विजिट करिए, कैंपस में विजिट करने के बाद आपको डिफरेंस पता चलेगा, फ़र्क पता चलेगा कि इस स्कूल का और बाकी स्कूलों का क्या फ़र्क है। सभी स्कूल अपनी तरफ से बेस्ट पॉसिबल एफर्ट करके बेस्ट पॉसिबल काम करते हैं। मैं इसके लिए सभी स्कूल्स का और सभी अभिभावकों का, सभी पेरेंट्स का धन्यवाद करता हूँ। लेकिन हमारे पेरेंट्स जो हैं उनकी हमें एक्स्ट्रा सपोर्ट और एक्स्ट्रा कोऑपरेशन रहती है, सिर्फ इसलिए क्योंकि हम यहाँ पर अपनी ड्यूटीज बखूबी करते हैं। सेंट मेरी स्कूल की फीस बड़ी नॉमिनल है, बड़ी साधारण फीस है। ICSE कुरिकुलम होते हुए भी, जैसे बाकी सब शहरों में इतने स्कूल हैं ICSE उनके होते हुए भी, हम यहाँ की फीस हमने बड़ी मॉडरेट रखी है, बड़ी कम स्कूल की फीस है ताकि सारे पेरेंट्स उसको अफोर्ड कर सकें और अकोमोडेट हो सकें स्कूल कैंपस के अंदर। एक बार आके फीस स्ट्रक्चर देखिए हमारा, हमारा कुरिकुलम देखिए, बुक्स देखिए, हमारा कैंपस विजिट करिए, आपको डिफरेंस पता चले कि सेंट मेरी स्कूल इस एरिया का बेहतरीन स्कूल कैसे है, क्योंकि हम यहाँ पर अपनी ड्यूटीज बखूबी करते हैं। बच्चों का एकेडमिक लेवल, एकेडमिक कुरिकुलम और उनका मेंटल लेवल कहीं ज़्यादा फार बेटर है। हम बच्चा आज के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे, हम बच्चा आने वाले 15 इयर्स बाद जो बच्चा कंपिटिटिव लेवल में अपने एक जगह पे कंपिटिटिव लेवल में खड़ा होगा, जब अपने लेवल पे जाके जॉब करेगा, कहीं अपनी जॉब अपॉर्चुनिटी देखेगा, उस लेवल के लिए कंसिडर करके हम बच्चे को रेडी करते हैं। तो आप कैंपस में एक बार विजिट करिए, हम आपका सहयोग करेंगे, जो भी मैक्सिमम पॉसिबल कोशिश हो पाएगी वो आपके हित में हो।